काजल आज करेगी टाइपिंग, देखते हैं इसकी कितनी स्पीड आती है। चलो स्टार्ट करो। देख सकते हैं यहाँ पे 1 मिनट का टाइम है और देखते हैं कितनी स्पीड आती है इसकी। करो जल्दी जल्दी। इस पर ना लिखे जा रहा, देखो गलत लिख दिए इसने सारे वर्ड। अच्छा बोल नहीं है भाई। कर जल्दी जल्दी। ये बैक को नहीं हो रहा ना। इस पर टाइपिंग नहीं हो रही, सारा गलत लिख गए रे। गलत। तो गाइस इस पे कोई टाइपिंग वाइपिंग नहीं होती है, ये तो वैसे ही मतलब कि टाइम पास कर रही है। देख सकते हैं यहाँ पे कैसे बैठी कंप्यूटर पे, ये बटन भी बेकार करेगी।